हेलो फ्रेंड्स, ये देखिए मेरा रेड मेरीगोल्ड का बीज मैंने छीटा था तो निकल गया है। इसे मैं बड़े गमले में शिफ्ट करूँगी। बहुत ही प्यारा लग रहा है। अरे इतने सारे मेरीगोल्ड लगाई हूँ, पता नहीं किस कलर का है। जब ये बड़ा होगा तब फिर मैं आपको दिखाऊंगी, लेकिन ग्रोथ बहुत अच्छा हुआ है इनका। ये मेरा गुलदाउदी, इसे मैंने लगाया है कटिंग से।